हाँ बाबा, हाँ। ये जो खांसी के दवा आपको हम दिए, कितना दिन खाए आप? 1 सप्ताह। कौन कंपनी की दवा था? फिलन कंपनी का ना था? हाँ, फिलन कंपनी तो बोले। अच्छा, कितना दिन से आपका खांसी था? कम से कम 12-14 साल से था। दिन भर खांसते रहते थे? दिन भर ब्लड भी फेंकता था। ब्लड भी फेंकता था। ये दवा जो आप खाते थे, कब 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 खाते थे? हम ये खाली पेट में खाते थे। सुबह शाम? सुबह शाम। गर्म पानी में? गर्म पानी में। आप पीने में कैसा लगता था? सूरत लगता था, थोड़ा हार्ड लगता था? नहीं लगता था, मगर पीने के बाद आपका शरीर एकदम जो है ना, हाँ। अच्छा लग रहा है ना? अच्छा लग रहा है। अभी हल चला रहे हैं आप? हाँ हाँ हाँ। क्या रोपिएगा इसमें? इसमें सरसों देंगे। अच्छा, सरसों की खेती। पहले एकदम हल चलाते थे, खांसते थे पूरा खांसते थे। कहाँ कहाँ की दवा आप खाए थे बाबा? अरे बरियातू तक खाए थे। हाँ। वहाँ तक भी एडमिट किए थे। लातेहार का खाए थे। आपका क्या कहते हैं, इधर तुम्बगढ़ा तक खाए थे। अरे बाप रे, वो जड़ी बूटी था कि इंग्लिश दवा था? इंग्लिश से दवा था। अच्छा, मैंने बहुत खर्चा करने के बाद हार गए थे ना? हार गए थे। ये दवा खाने के बाद आपको एकदम जड़ से ठीक हो गया? अभी तो जड़ से 1 सप्ताह खाए हैं तो अभी तो नहीं आया है। क्या नहीं आया है? मैंने खांसी नहीं आया है? नहीं आया। मैंने जड़ से ठीक हो गया ना? हाँ, करीब करीब अभी तो हो ही गया है। अब नहीं खांसी लगता है? नहीं, कि लगता है? नहीं लगता। अच्छा, तो ये फिलन कंपनी की जो दवा है, हाँ मैंने एकदम बढ़िया एकदम है ना? हाँ, बढ़िया है दवा। झूठ नहीं ना बोल रहे हैं? ना, झूठ कहे के लिए बोलेंगे? नहीं तो बता दे रहे, झूठ सच नहीं होता है बाबा इस कंपनी में, एकदम सच्चाई बोल रहे हैं ना? हाँ, सच्चाई बोल रहे हैं। अच्छा, कहिया स्टार्ट किए थे दवा खाना, याद है? रविवार से। रविवार से? आज का दिन है? आज तो 1 सप्ताह बीत गया। तो आज भी तो रविवार है? आज तो रविवार है, तो अगला 15 सप्ताह खाए थे। अच्छा, मैंने अगला सप्ताह एतवार से स्टार्ट किए थे। हाँ। आज संडे है। हाँ। इसी संडे में आपका काम तमाम हो गया? तमाम हो गया। ऐसा दवा कभी मिला था आपको? नहीं, नहीं मिला था। चलिए ठीक है बाबा।